बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने ज़मान में रखे, आमीन। आज मैं बनाऊँगी इमली की चटनी। ये रेसिपी आपकी रमज़ान के लिए बहुत काम आने वाली है, इसीलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इमली की चटनी बनाने के लिए मैंने 100 ग्राम जो है इमली लिए, और आप देख लें मैंने उसमें सिर्फ इतना पानी डाला था कि ये इतनी थिक हो गई। आपने बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा जो है वो पतली हो जाएगी और बाद में बनने में मुश्किल होगी। इसके अलावा मैंने इसमें लिया है 1/4 टीस्पून नमक, 1/2 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1/4 टीस्पून ज़ीरा और 1 टीस्पून चीनी। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक छन्नी में हम ये थोड़ा थोड़ा करके इमली के पल्प को छान लेंगे। इस तरह से अच्छे से आपने इसका पल्प जो है वो ले लेना है। आप देख सकते हैं इमली का पल्प हमने निकाल लिया है, लेकिन इसे अभी हमने वेस्ट नहीं करना। इसे हम दोबारा उसी बाउल में शामिल करेंगे और इसमें हम अभी इतना पानी शामिल करेंगे कि इसका दोबारा से जो है हम पल्प निकाल सकें। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा आप। जब तक आपको लगे कि इसमें से जो है वो हम इमली का पल्प निकाल सकते हैं, आपने तब तक इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी शामिल करना है और इस तरह से प्रेस करना है ताकि इमली का पल्प जो है ये इसमें से निकल आए। ये देखें, अब हम दोबारा इसे छन्नी में डाल के इसका पल्प निकालेंगे। ये देखिए हमने इसका भी जो है वो पल्प निकाल लिया, और इसी तरह से आप एक मरतबा दोबारा ऐसे कर लें पानी डाल के और दोबारा से इसका पल्प निकाल लें। याद रहे कि आपने बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना, क्योंकि इसे फिर पकाने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी। ये देखें, इस तरह से जब इमली की गुठलियाँ अलग हो जाएंगी तो आप समझ लें कि बस अब इसमें से इमली का और कुछ भी नहीं, पल्प वगैरह नहीं निकलेगा। तो हमने अच्छे से जो है वो इमली का पल्प निकाल लिया है। अब एक पैन में हम ये इमली का पल्प डाल देंगे सारा। पल्प डालने के बाद हम इसमें इतना सा पानी डालेंगे, ये देखें कि ये थोड़ी सी पतली हो जाए। इसका पल्प जो है थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है। इसमें मैंने 1/2 कप पानी शामिल कर दिया। अब इसे एक बॉयल आने देंगे। इमली में बॉयल आना शुरू हो गया है। सबसे पहले ये जो ज़ीरा लिया था हमने, इसे हाथों की मदद से इस तरह से क्रश करके इसमें डालेंगे। उसके बाद ये सारे मसाले, चीनी, नमक और लाल मिर्च पाउडर जो है वो डाल दें। अगर आपके पास सौंठ का पाउडर है तो आप वो 1/2 टीस्पून उसे भी शामिल कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसे तकरीबन 5 से 6 मिनट तक हल्की आंच पे पकने देते हैं ताकि ये सारे मसाले जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाएं और फिर इमली की चटनी जो है हमारी तैयार हो जाएगी। 5 से 6 मिनट के लिए हम इसे हल्की आंच पे पकाएंगे। हल्की आंच पे हम इसे पका रहे हैं। आप देख सकते हैं ये थिक होना शुरू हो गई है। मैं स्टेप टू स्टेप आपको इसीलिए दिखा रही हूँ ताकि आपकी मेहनत और टाइम जो है वो वेस्ट ना हो। ये देखें, इमली जो है वो थिक हो गई है। अब एक बार जो है हम इसे दोबारा छन्नी में छान लेंगे ताकि ये जो हमने ज़ीरा डाला है, ये अगर कोई इमली का चंक्स बीच में रह भी गया हो तो वो भी हम अच्छे से इसे छान लेते हैं। आप बहुत ज़्यादा गाढ़ा मत कीजिएगा, नहीं तो छानने में मुश्किल होगी। और अगर आपने पानी ज़्यादा डाल दिया हो तो हो सकता है आपको 5 से 6 मिनट से भी ज़्यादा टाइम लगे, लेकिन आपने इमली की चटनी को इतना ही थिक करना है। ये ठंडी होने के बाद जो है वो दोबारा से थिक हो जाती है थोड़ी सी। ये देख सकते हैं आप इसकी कंसिस्टेंसी। तो इमली की चटनी जो है वो हमारी बिल्कुल तैयार है। अब फ्लेम ऑफ करते हैं
और एक बार फिर इसे जो है हम छन्नी में छान लेंगे। कि मज़ेदार इमली की चटनी देख सकते हैं आप बिल्कुल तैयार है। जो लोग मीठी इमली की चटनी पसंद करते हैं वो इसमें चीनी के अलावा सारे मसाले स्किप कर दें तो ये मीठी इमली की चटनी जो है वो तैयार हो जाएगी। ये रेसिपी आपके रमज़ान में बहुत काम आएगी। अगर आप इसे रमज़ान के स्टार्ट में बना के रखना चाहते हैं तो आप इसे फ्रीज़ कर सकते हैं और जब भी आपको इसे यूज़ करना हो आप निकाल लें तकरीबन 5-10 मिनट पहले। अगर आपको लगे कि ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी है तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसमें थोड़ा सा पानी भी शामिल कर सकते हैं। इंशाल्लाह मज़ीद अच्छी वीडियोज़ इमली की चटनी हम किस में शामिल करेंगे बनाएंगे आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी इंशाल्लाह। तो कैसी लगी आपको मेरी आज की ये वीडियो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दीजिए मुझे इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।